हेलो दोस्तों, गाइज ये एक फॉरेस्ट गार्ड है और दोस्तों ये इस बिल्ली को हेल्प करना चाहते हैं। इस बिल्ली के पैर में कुछ फंस गया था और दोस्तों ये फॉरेस्ट गार्ड ने उसको देखकर तुरंत ही उसका हेल्प करने चले आए। गाइज उस फॉरेस्ट गार्ड की जगह आप होते तो क्या आप उस बिल्ली का हेल्प करते? दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। दोस्तों ये बिल्ली को अब छोड़ दिया है। देखिए दोस्तों ये बिल्ली उनको थैंक यू कैसे बोल रहा है। दोस्तों इस फॉरेस्ट गार्ड के लिए एक लाइक तो बनता ही है।